आप सभी को भाव भाव। अब तक तो पता चल ही गया होगा, मुझे कैद किया जा रहा है, मेरी आजादी को छीना जा रहा है, वो भी इस देश की आजादी के दिन 15 अगस्त। वैसे तो कुत्ताइयत नाम की कोई चीज नहीं होती, लेकिन इंसानियत नाम की तो होती है। शायद इंसान उसे भी भूल गया है। मैं बस याद दिलाना चाहता हूँ, इस देश की धरती जितनी तुम्हारी है उतनी हमारी भी है। हम मतलब मैं, पेड़ पहाड़ पक्षी हर जानवर की। इंसानों ने बिल्डिंगों के जंगल इतने तान दिए कि भूल ही गया है कि तुम हमारे घर में घुस आए हो। इसे धमकी मत समझना, मैं बस याद दिलाना चाहता हूँ कि जब जब बेजुबानों पर जुल्म हुआ है, भोलेनाथ सब देखते हैं, क्योंकि वो पशुपति नाथ है। हिसाब बराबर होगा। कोरोना तो याद ही होगा, अब भी समय है, मुझे बचा लो। आप सभी को भाव भाव।